क्या आपको पता है डेंटल क्लिनिक में जो सबसे फास्ट घूमने वाली मशीन होती है वो क्या होती है? वो एरोटर कहते हैं। और आज मैं आपको इसका यूज़ और इसके इम्पोर्टेंस बताने वाली हूँ। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल मेडिकल जर्नी विद अनामिका। आज की इस वीडियो में मैं आपको डेंटल क्लिनिक के मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में बताने वाली हूँ, एरोटर। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। जो आप यहाँ देख रहे हैं इसे हैंड पिक होल्डर कहा जाता है। ये डेंटल चेयर का वो पार्ट होता है जहाँ डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स लगे होते हैं और डॉक्टर ट्रीटमेंट के टाइम इन्हें यहीं से यूज़ करते हैं। इस होल्डर में यूजुअली ये इम्पोर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स लगे होते हैं। अब मैं आपको हैंड पिक होल्डर में लगे इम्पोर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में बताने वाली हूँ। पहले उनका शॉर्ट इंट्रोडक्शन और फिर एरोटर का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन, उसका यूज़ और इम्पोर्टेंस। ये एरोटर है, हाई स्पीड टीथ कटिंग के लिए यूज़ होता है। ये भी एरोटर है और इसका काम भी बिल्कुल सेम होता है। ये है पॉलिशिंग मशीन। ये है 3-वे सिरिंज। तो ये थे हैंड पिक होल्डर के इम्पोर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स जो डेंटल ट्रीटमेंट में यूज़ होते हैं। अब बात करते हैं एरोटर की, जो इन सब में सबसे इम्पोर्टेंट होता है। अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये अलग इंस्ट्रूमेंट्स हैं, लेकिन यूजुअली ये दोनों एरोटर हैं। दोनों एरोटर का फंक्शन सेम होता है। ये हाई स्पीड पे काम करते हैं और इनका यूज़ कैविटी निकालने, टीथ कटिंग और शेपिंग के लिए होता है। ये मशीन ट्रीटमेंट को फास्ट, इजी एंड एक्यूरेट बनाती है। बहुत लोग इस मशीन से डरते हैं, बट ये मशीन बिल्कुल सेफ होती है। डॉक्टर इसे केयरफुली यूज़ करते हैं। आपको क्लियरली समझ आ गया होगा एरोटर क्या होता है और इसका यूज़ क्या है। वीडियो को एंड करने से पहले एक इम्पोर्टेंट डेंटल टिप, ब्रश करते वक्त सिर्फ जल्दी मत करें। कम से कम 2 मिनट तक प्रॉपर ब्रशिंग ज़रूर करें, तभी आपके टीथ प्रॉपरली क्लीन होते हैं। अगर आपको ऐसी डेंटल वीडियोस पसंद हैं तो लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग अस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।